हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम शेयर करने वाले हैं हमारी किचन में आलू टमाटर की सब्ज़ी। तो मैंने आलू टमाटर की सब्ज़ी के लिए 6 आलू लिए हैं, 3 टमाटर लिए हैं और उसके लिए मैंने लिया है 1 प्याज, 3 हरी मिर्च, एक छोटा टुकड़ा अदरक का और 5 से 7 लहसुन। अब लहसुन को और हरी मिर्ची को इनको सबको सही करके और कट कर लेंगे और इनको भी कट करेंगे। तो टमाटर भी हमारे कट हो गए हैं, आलू भी कट हो गए हैं और हरी मिर्ची, लहसुन, प्याज, अदरक ये हमने इस तरीके से इनको पीस लिया है। कढ़ाई रख दी है मैंने गैस पे, कढ़ाई गर्म हो रही है। तो कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। अब इसमें डालेंगे ऑयल। मैंने इतना ऑयल लिया है, आप आपके हिसाब से भी ले सकते हो। इसमें मैंने लिए हींग, तेल को गर्म होने देंगे और हींग ले लेंगे। देखो, ये मैंने हींग डाल दी है इसमें और हल्का सा जीरा डाला, हल्की सी राई डाल दी। अब इसमें डाल देंगे ये पेस्ट। इसको भुनने देंगे। तो ये टमाटर है, अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमारा भुन गया है मसाला। तो हम इसमें ऐड करेंगे। टमाटर में हल्का सा नमक ऐड करेंगे, इस तरह का नमक ऐड कर देंगे टमाटर में। टमाटर को अच्छे से पकने देंगे। ये हो गए हैं पूरे तैयार हो गए टमाटर, बिल्कुल पक गए हैं। अब इसमें करेंगे मसाले ऐड। मसाले ऐड करने के लिए मैंने 1 चम्मच लाल मिर्च थोड़ी सी और ले लेंगे, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और नमक पहले भी ऐड कर दिया था, तो नमक आधी चम्मच से भी कम ऐड करेंगे और आधी चम्मच से कम गरम मसाला। अब मसाले को पकने देंगे। थोड़ी देर इसको पकने देंगे। तो मसाला हमारा पक गया है, ये देखिए टमाटर ने तेल छोड़ दिया है इसमें। अब इसमें ऐड करेंगे आलू। आलू इसमें ऐड कर देंगे। आलू को कट करके धो लिए थे मैंने, आलू में ऐड कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। अब इसमें पानी ऐड करेंगे, अपने हिसाब से करें आप पानी ऐड। हमने हमारे घर के सदस्यों के हिसाब से ऐड किया है, थोड़ा सा और करेंगे बस। अब इसको पकने देंगे। तो ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई है। ये देखिए, ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई है। ये अब इसको आप रोटी के साथ खा सकते हो। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी? आखिर आपको हमारी रेसिपी बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।